अस्सलाम वालेकुम गाइस। मामला कुछ यूँ है कि अभी शादी का टाइम है, मुझे भी दोस्तों के लिए तैयारी तैयार करनी है। ये रोटियाँ कुबूस बोलते हैं इसको, सूटियाँ, इनको गर्म करना है, गर्म करके रोटी को थोड़ा ऑयल लगा के करेंगे तो अच्छे से गाइस अभी फजर की नमाज़ पढ़ के बैठा हूँ, सैरी कर लिए। तो अभी एक 10 बजे का टास्क है, तो अभी मैं सोने लगा हूँ। तो 10 बजे उठ के 10 बजे मुझे उठ के गुड मॉर्निंग गाइस। रोज़ा रख के सो गए थे, अभी 11 बजने वाले हैं। तो अभी ऐसी टास्क है हमारा, तो अभी वेकअप हुआ हूँ, अभी शावर लेता हूँ और बाद में काम के लिए निकलते हैं। हालत बहुत ख़राब है अभी, के मिलते हैं भाई काम पे। बना दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये अभी हम एक कस्टमर के पास काम करने हैं, उसका एसी कूलिंग नहीं कर रहा है। तो हमने गैस चेक किया तो एसी में गैस नहीं था, तो हमें श्योर हो गया कि इससे कहीं ना कहीं इस एसी में लीकेज है। तो हमने पूरा एसी को खोल के नाइट्रोजन का प्रेशर दिया। ये देखें, हाई प्रेशर गेज से 400 प्रेशर दिया। फोकस आना चाहिए, ठीक है। तो ये 400 से नीचे चला गया, यानी कि इसमें श्योर लीकेज है। तो हमने ये फेरी मंगवाई है, फेरी, इसके अंदर पानी मिक्स किया। थोड़ा पानी मिक्स करने के बाद में हमने थोड़ा डाउट था हमें इधर डिस्चार्ज लाइन से। तो ये देखें, हम जैसे डिस्चार्ज लाइन पे डाल रहे हैं, ये बबल्स बन रहे हैं। देखें, इसमें इधर से लीकेज है, गैस इधर से निकल गई सारी। तो हमको अभी इसको खोल के अच्छे से टाइट करना पड़ेगा। तो टाइट करने के बाद दोबारा चेक करते हैं। टाइट कर दे, सारी निकल जो थले रह जी चेक करना। ये अभी हमने इसको टाइट कर दिया। टाइट करने के बाद हम इसको दोबारा चेक करेंगे, बबल्स बनेंगे तो ये अभी तक सही हो जाएगा। अभी बबल्स नहीं बन रहे, ये देखो
अभी बिल्कुल ठीक है, अच्छे से हम चेक करेंगे। ओके, अभी हम नीचे जाएंगे, नीचे भी लीकेज चेक करेंगे, कहीं नीचे ना हो। देखें गाइस, एक लीकेज ऊपर से हमने फाइंड किया और दूसरा लीकेज इधर से फाइंड किया। ये देखें, सीलिंग के अंदर से ये पूरा ऑयल निकला हुआ था, वाटर एंड ऑयल। तो हमने इधर से एक लीकेज फाइंड किया। ये देखें बबल्स बन रहा है, स्मॉल लीकेज है। ये देखें, फेरिफिकेशन चेक कर रहा हूँ। नहीं खोल नहीं, दोबारा खोल खोलो ना, चलो टंका लगे बस। बोल jangan ada mau ini apa मैं थोड़ा उत्ते चढ़न लग गया, हथ रखी पौड़ी में थोड़ा दूर टेप लानी, खिसक सकती, ध्यान नाल। लीक रिपेयर हो गई है, तो हम वैक्यूम करके गैस डालने वाले हैं एसी में। वैक्यूम पंप नहीं है। हवा ना रहे एसी की अच्छी परफॉर्मेंस के लिए। अगर इसमें हवा रह जाएगी तो एसी को अच्छी कूलिंग नहीं करेगा। गैस जी अभी 410 गैस है, 120 psi हमने इसका प्रेशर सेक्शन प्रेशर कर दिया। और हम गैस के बाद अभी हम एक दफ़ा फिर से इधर से लीकेज चेक कर लेंगे ताकि कंफर्म हो जाए कि इधर अभी लीकेज ख़त्म हो चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी लीक रिपेयर हो चुकी है, तो अभी हम पैकअप करेंगे। ओके सडन फ्रेम इज ओके। Now we close the. I need one screw here. Oh my god, too much hot today. एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, एक हाथ से काम कर रहा हूँ। Yes guys, okay. We remove this pipe and we have to go this adapter